नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल हिंदी गुरुजी। फ्रेंड्स, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ इस वीडियो में। जी हाँ फ्रेंड्स, जिन स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम शेष हैं, जिनको पेपर जहाँ उनका सेंटर गया वहाँ पर यात्रा करने में दिक्कत हो रही थी, सेंटर पहुँचने में दिक्कत हो रही थी, तो गवर्नमेंट ने इसी को पहचानते हुए मानते हुए एक नोटिस जारी किया है, जिसमें बताया है जो स्टूडेंटों के एग्ज़ाम शेष हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन न्यूज़ है। देखते रहिए हमारे साथ इस पूरी वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है, जिन फ्रेंडों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हम रेलवे की पल पल के अपडेट्स आपको वीडियो के माध्यम से बताते रहते हैं। फ्रेंड, वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसे दबा लें और इसी के साथ घंटी को भी जरूर बजा लें, जिससे हमारी कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड होती है रेलवे को लेकर, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, आप वीडियो को सबसे पहले देख सकें। फ्रेंड्स, रेलवे का पल पल का अपडेट्स हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराते रहते हैं एंड और कोई नया अपडेट आता है वो भी हम आपको बताते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, देखते हैं, अब चलते हैं टॉपिक पर। तो फ्रेंड्स, ये है रेलवे बोर्ड की ऑफिशियल, भोपाल की ऑफिशियल वेबसाइट रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। यहाँ पर आप देख रहे होंगे रेलवे रिक्रूटमेंट ईस्ट रेलवे कॉलोनी भोपाल। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर ये नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नोटिस जो है वो 14 तारीख को पब्लिश किया था। इस पर आप क्लिक करेंगे, इस नोटिस पर क्लिक करने के बाद एक PDF ओपन होगा। फ्रेंड्स, ये ओपन होगा नोटिस। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है भोपाल मध्य प्रदेश का है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर उन्होंने बताया है भोपाल शहर में जो भी एग्जाम है, देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया है रेलवे स्टेशन से परीक्षा केंद्रों तक पहुँचने हेतु गूगल मैप लिंक एवं BRTS की सहायता से ली गई जानकारी निम्नानुसार है। आप देख रहे हैं यहाँ पर इन्होंने दे दिया है कि जो आप भोपाल में जिस भी स्थान पर आपका एग्ज़ाम है, वहाँ से आपका जो है, आप जहाँ पर हैं भोपाल में और जहाँ पर आपका एग्ज़ाम सेंटर है, वहाँ से कितनी डिस्टेंस दूरी पर आप हैं और कितनी डिस्टेंस दूरी पर ये कॉलेज आपका है। ठीक है फ्रेंड, देखिए ये तो रहा सिटी, ये रहा जहाँ पर आपका सेंटर कॉलेज जहाँ जा रहे हैं भोपाल में, वो रहा, ये रहा एड्रेस उसका, और ये रहा TC कोड। आप TC कोड के जरिए से आप देख सकते हैं कि हमारा सेंटर कोड कितनी दूरी पर है और कितने किलोमीटर है। इसी के साथ साथ इन्होंने ये भी सुविधा दे दी है कि किस टाइम पर कौन सी बस भी जाएगी। देखिए, ट्रेन का दिया उसके साथ ही इन्होंने बस का भी दे दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, बस कौन सी कहाँ होकर जाएगी, किस बाईपास किस रूट से होकर जाने वाली है, ट्रेन भी इन्होंने बताया है। देखिए फ्रेंड्स, ये एग्ज़ाम इनके यहाँ भोपाल, जबलपुर, सागर, सतना, इंदौर, उज्जैन में जिनके एग्ज़ाम हो उनके लिए ये ऑफिशियल न्यूज़ है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इन्होंने रेलवे और बस के नंबर दिए हैं, कितनी डिस्टेंस दूरी पर हैं, और आप TC कोड से वेरीफाई करके आप देख भी सकते हैं कितना दूरी पर है। कॉलेज भी दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो है आज की न्यूज़, और आशा करता हूँ ये न्यूज़ आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, और चैनल को इसके साथ सब्सक्राइब करें, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी को भी जरूर बजा लें, जिससे कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।